नमस्कार दोस्तों, आज की कलेक्शन में स्वागत है। और देख सकते हैं आज एक बॉक्स आ रहा है, देख सकते हैं ये ऑन है, सामने आ रहा है। ठीक है, तो चलिए देखते क्या कर रहे हैं। हमें चैनल में नए सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस करिए। ठीक है, देख सकते फ्रेंड्स, यहाँ पर देख सकते हैं तो ये इनपुट का वायर लगा हुआ है, ये वॉल्यूम तक गया है, देख सकते हैं इसमें लगा है। तो ये तो ब्लूटूथ बोर्ड लगा होता है ना, ठीक है। तो इससे इस वायर को हमें तो लगा लिया। ठीक है, देख सकते हैं हम बीच वाला ब्लूटूथ का जो बोर्ड वो काउंट लगा लिया। ठीक है, राउंड है, राउंड यहाँ पर लगाया गया है। ठीक है, और यहाँ पर, ठीक है, और देख सकते हैं तो चलिए ग्लूगन दे सकते हैं क्योंकि ठीक है। ठीक है, बात ना निकले। ठीक है, चलिए हो गया। आगे इतना इंटरनेशनल